हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके ही चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में जिस प्रोडक्ट के बारे में हम आपको जानकारी देना चाह रहे हैं उसका नाम है शरबत नज़ला हर्बल कफ सिरप। फ्रेंड्स, तैयबी दवाखाना तैयबी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ का एक बहुत ही बढ़िया कफ सिरप है शरबत नज़ला, जो स्पेसिफिक प्रिपरेशन किया गया है इंडिकेटेड कोल्ड कैटारे एंड ब्रोंकाइटिस पर। फ्रेंड्स, यूनानी मेडिसिन है जो छोटे बच्चे से लेकर एडल्ट और बुज़ुर्ग तक को भी कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है। साथ ही बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, सभी मेडिकल स्टोर्स पर आसानी से उपलब्ध हो जाएगी। डॉक्टरों द्वारा भी प्रेस्क्राइब किया जाता है। साथ ही साथ मेडिकल स्टोर्स पर ओवर द काउंटर भी बहुत ही ज़्यादा सेल की जाती है। फ्रेंड्स, किसी भी तरह की सर्दी जुकाम खांसी हो, कुछ ऐसी खांसी हो जाती हैं जो दवाइयाँ लेने के बाद भी काफ़ी दिनों तक सही नहीं होती हैं, उसके लिए एक बहुत ही बढ़िया सिरप है, कफ सिरप है शरबत नज़ला। गुनगुने पानी में लगभग 20 से 25 ml दवाई का सेवन किया जाए। उम्र के हिसाब से हल्के गुनगुने पानी के अंदर 1 कप गुनगुने पानी में लगभग 3 से 4 चम्मच दवाई के मिलाकर उसको पिया जाए। तो फ्रेंड्स, इस तरह की अगर कोई क्रोनिक कफ, कोल्ड एंड कैटर है, इस टाइप की कोई प्रॉब्लम है तो उसके ऊपर एक बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देता है। फ्रेंड्स, कीमत की यदि हम बात करेंगे तो 125 ml की क्वांटिटी आपको 72 रुपीज़ में सभी मेडिकल स्टोर्स पर उपलब्ध हो जाएगी। फ्रेंड्स, आई होप मेरे इस वीडियो से मेरे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुँचे, यही मेरा उद्देश्य है। फ्रेंड्स, यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो कृपया उसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कीजिए, जिससे हम लोगों का मोटिवेशन बढ़े और हम अच्छे से अच्छे वीडियो बनाकर आप लोगों के लिए ला सकें। चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे फिर एक ऐसे नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।